हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत एस कनकोट में आपका स्वागत है। मेरे पास आज एक क्रेटा गाड़ी है, ये डीजल वर्जन ऑटोमेटिक। इस गाड़ी में जो बेसिकली प्रॉब्लम है, ये गाड़ी मिसिंग कर रही है दोस्तों, मिसिंग कर रही है। साथ में ये कोड भी नहीं दे रही है गाड़ी। स्कैन करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ। कैमरा को बैक करता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है, और यहाँ पर दिखा देता हूँ। ये देखिए ना, कोई इंजन चेक लाइट इसमें आ रहा है। यहाँ से इंजन में जाएंगे, रीड फोल्ड कोड करेंगे। देखिए इससे हम इंजन कंट्रोल मॉड्यूल नो ट्रबल कोड है, यानी इसके अंदर कोई कोड ही ना है, मतलब कोई प्रॉब्लम में नहीं है। लेकिन जो कस्टमर कंप्लेन है हमें, ये बता रहे कि गाड़ी मिसिंग कर रही है। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखें, थोड़ी थोड़ी है ना हंटिंग कर रही है गाड़ी को, देख रहे हो? देखिए, देख रहे हो ना, मतलब हल्की सी मिसिंग है इसको। तो आज की वीडियो में हम चेक करेंगे, देखेंगे कि हमें इसमें क्या मिल रहा है। मैं फिर वीडियो को आगे कंटिन्यू करता हूँ। जो है प्रॉब्लम से यही है, देखिए, देख रहे हो आप, हल्की सी मैं घंटी करें लेकिन है मिसिंग। आप ये देखें, यहाँ पे टंकी में देख रहे हो ना, टंकी बिल्कुल साफ़ दिख रहा है। लेकिन इसमें है ना, ये जो फ्यूल पंप है, इसमें जो निकलेगा मैं दिखाऊंगा आपको। इसमें धूल मिट्टी दिख रहा है, लेकिन अभी तो आपको दिखेगा नहीं। अब खोलता हूँ, फिर मैं दिखाता हूँ। और जो हमें इसमें मिले स्पार्क प्लग में दिक्कत मिले है, दो ही चीज़ में मिला है। और ये इसकी स्पार्क प्लग है, देखिए कंडीशन यहाँ पे देख रहे हो आप। आराम खोल रखिए यहाँ से। आप ये देखें इसमें कचरा कितना है यहाँ पे टंकी में, देख रहे हो आप। और यहाँ दिखा देता हूँ आपको, ये देखिए जो दिक्कत है ना इसमें, इसी का है जो, ये देख लिए यहाँ पे। और ये देखिए यहाँ पे कार्बन बना पड़ा है इसमें। जो हमें दिक्कत है इसमें, या फिर दोस्तों हो सके तो हमें टंकी भी क्लीनिंग करना पड़ जाए, क्या पता। वहाँ तो साफ दिख रहा है, लेकिन हाथ मार के देखेंगे जो दिक्कत है हमें इसमें। ये देख रहे हो आप, क्लियर होता होगा आपको, बिल्कुल ही देख रहे हो आप। अब इसको क्या करेंगे, इसको हम सफाई कर देंगे। और टंकी में देखता हूँ, अगर टंकी ज़्यादा गंदा होगा तो उसको हम सफाई खोल के सफाई करना पड़ेगा हमें। जो प्रॉब्लम है जो हमारे इसी का है, जो इसीलिए कभी कभी मिस करता हुआ, कभी कंटिन्यू करता हुआ, इसलिए हमें कोड भी नहीं दिया, क्योंकि ये तो मैकेनिकल से रिलेटेड प्रॉब्लम है इसमें। जो मिला हमें अभी तक यही है, यही से प्रॉब्लम हमारा सॉर्ट आउट हो जाएगा। यहाँ पे देख रहे हो आप। चलिए मैं इसको एक बार इधर कर लेता हूँ, फिर मैं सफाई पे करके फिर मैं फिट करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे देख रहे हो आप, इसमें कोई मुरद्दा सा भी बन के पड़ा है इसमें। ये आप देखिए, हमने इसको क्लीनिंग कर दिया बिल्कुल ही, देख रहे हो आप। ये थोड़ी बहुत जो लग रहा है माउचर सा, जो हमारे हाथ की लगा हुआ है थोड़ा बहुत, देखिए। अब इसको फिट करके फिर देखते हैं। खाना है देखिए, तो उसमें देखना, इसमें देखना दोस्तों। हमने जब यहाँ पे देखा ना, तो इसमें तो बिल्कुल ही साफ़ है। ये देखिए, मैंने हाथ लगाया लेकिन फिर भी कोई गंदगी दिख ही नहीं रहा है। तो हम टंकी सफाई नहीं करेंगे इसकी। अब इसको हम फिट करने लग रहे हैं फ्यूल पंप को, आपके सामने है, देखिए। ऊपर करके दिखाओ, ऊपर लो। हाँ दिख रहा है, ठीक है। ओहो, थोड़ा पाइप लाइन। ये देखिए, हमने यहाँ पे बैठा दिए। और इसको अब हम इसके ऊपर से लोहे वाली जो कवर है, इसको लगा देंगे हम यहाँ पे। देखिए, इसको हम बोल्ट लगाने लग रहे हैं। ऐसे ही सारे बोल्ट हम लगा देंगे। देखिए, अब कभी भी ये प्लेट आप बैठाना तो यहाँ पे देख लीजिए, ध्यान से। यहाँ दिखाओ, और नीचे आने दो। ये जो कट दिख रहे हैं ना आपको, यहाँ पे आराम से यहाँ पे कट है हमारे उंगली का, उंगली पे दिखाना भी ना जी। यहाँ ये कट दिख रहे हैं ना आपको, कट है ये कट, और ये नीचे वाली ये कट है, ये सेंटर में होना चाहिए बिल्कुल। ये अपने आप बढ़ जाएगा दोस्तों। ये देखिए, हमने गाड़ी के सारे काम कर लिए हैं यहाँ पे। पहले देखिए यहाँ पे मिट्टी कैसे करे, पूरा हिलने लग रहे थे। अब बिल्कुल ही ओके हो गया गाड़ी, आपने देखा होगा। रन पे गाड़ी हमारी यहाँ पे स्टार्ट है। जैसे कि आपने देखा कि हमारे पास कोड भी नहीं मिला, लेकिन हमने इस प्रॉब्लम में कैसे सॉर्ट आउट किया है। और आपके पास कोई ऐसे प्रॉब्लम आए तो इसको स्टेप बाई स्टेप चेक करना चाहिए। पहले कि स्पार्क प्लग हो गया, फ्यूल की हो गया, फिल्टर हो गया। तो दोस्तों टंकी में इसके सही मिला था, मैंने टंकी सफाई कराना है, क्योंकि आपको मैंने दिखाया था पहले ही।
अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन का बटन दबाएं, ताकि मैं ऑटोमोबाइल से रिलेटेड जो कोई छोटे मोटे वीडियो बनाऊँ जो आपके पास जल्द से जल्द पहुँच पाए। मैं रनिंग रोड पर अभी है। फिर मिलते हुए अगली वीडियो में। थैंक यू सो मच।